हेलो गाइस, आज अपन लगाएंगे प्रोफाइल लाइट। ये 25 mm प्रोफाइल है। इसको अपन ट्यूब लाइट की पत्ती के ऊपर भी कस सकते हैं और पीओपी के अंदर जो गाले कटते हैं उसके अंदर भी चैनल के ऊपर कस सकते हैं। ये वाइट कलर में है, बीच में दो पट्टी वाम वाइट है, आप देख सकते हैं। ओके।